एक जादुई जंगल में एक विशालकाय तोता रहता था। उसके रंग बिरंगे पंख इतने चमकदार थे कि पूरा जंगल रोशनी से भर जाता। वह इंसान की तरह चल सकता था और पंख फैलाकर आसमान में उड़ भी सकता था। एक दिन वह जंगल में चलते चलते एक चमकते पेड़ के पास पहुंचा। पेड़ पर सुनहरी फलों की झिलमिलाहट उसे बहुत रोमांचित कर रही थी। उसने एक फल चुना और उसे खाया। तुरंत उसके पंखों से इंद्रधनुषी रोशनी फैल गई और वह हवा में उड़ गया। अब वह सभी जानवरों के पास गया और जादुई फलों को बांटना शुरू किया। जानवर खुश होकर झूमने लगे और पूरा जंगल उज्जवल, रंगीन और खुशी से भर गया। लेकिन आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया,